अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं इस टाइम लॉरी में हूँ और ये बहुत बड़ी लॉरी है। इसमें मैं ट्रैवल कर रहा हूँ और ये देखिए जी, इसमें इतने बड़े बड़े सिस्टम लगे हुए हैं और इसकी रूफ टॉप देखिए कितनी बड़ी है। सो ह्यूज, इतना ऊपर तक है और ये बहुत बड़ी लॉरी है। ये देखें जी, इसके साइड मिरर्स चेक करें। सो मैनी मिरर्स, एक मिरर, 3 साइड मिरर्स हैं जी, नीचे से देखने का, ऊपर से देखने का। और ये बहुत बड़ी लॉरी है और इसके ऊपर हम लोग जस्ट मैं इसका एक्सपीरियंस करने के लिए राइडिंग बिग लॉरी इन यूके। सो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ ये एक्सप्लेन करूँ, इसको आप लोगों को शो करूँ कि हाउ इज़ एक्सपीरियंस ऑफ राइडिंग अ बिग लॉरी। हमारे पीछे कोई टन्स के हिसाब से लोड है जो हमारी पीछे हमारे है रोड है। और हम लोग बहुत ऊंची जगह पे बैठे हैं इस टाइम। और जो हमारे जो साथ जो गाड़ी लॉरी ड्राइव कर रहे हैं, ये एक इंग्लिश मैन है। और देखिए जी, तो मैं आपको ये दिखाना चाह रहा था कि देखिए जी, इन्होंने बहुत सारे साइड कैमरा भी इन्होंने इंस्टॉल किया हुआ है कि अगर कोई चीज़ इन साइड मिरर से अगर बच जाए उसको। और ये देखिए, ये आगे भी मिरर लगा हुआ है, ये भी मिरर है, ये भी मिरर है, ये भी मिरर है, ये भी मिरर है। उसके बावजूद इन्होंने एक कैमरा भी इंस्टॉल किया हुआ है, लाइव कैमरा, जिससे ये सारी लेते हैं, पूरे व्यू लेते हैं। और यहाँ पे भी एक इन्होंने इंस्टॉल किया हुआ है ये स्क्रीन। उसका डैशबोर्ड जो है वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का डैशबोर्ड है, लार्ज। जो हैंडल स्टीयरिंग व्हील जो है काफ़ी लार्ज है। ओके फ्रेंड्स, इंशाल्लाह मैं आपको और भी जो ज़्यादा एक्सपीरियंसेस ऑफ माय लाइफ इन डिफरेंट कंट्रीज़ मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो इंशाल्लाह फिर आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।